दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा के नए एटीएम का पिन कैसे बनाते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं क्योंकि लगभग 90 प्रतिशत लोग बहुत ही बड़ी गलती करते हैं जब भी वो नया एटीएम पिन बनाने जाते हैं सबसे पहले दोस्तों जैसे कि आप एटीएम मशीन के अंदर आएंगे तो आपको अपने डेबिट कार्ड को लगाना है कुछ इस तरीके से ये जो आपका चिप वाला हिस्सा है ये ऊपर की साइड में रहना चाहिए जैसे कि आप अपने एटीएम यानी कि डेबिट कार्ड को लगा देते हैं इसके बाद यहाँ पर थोड़ी देर आपको प्रोसेसिंग चलती हुई दिखाई देगी तो आपको डेबिट कार्ड को बिल्कुल भी नहीं निकालना है इस प्रोसेसिंग को ऐसे ही चलने देना है प्रोसेसिंग कम्प्लीट होने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश का तो आपको अपनी भाषा को चुनना है आप हिंदी या फिर इंग्लिश जो भी चुनना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं तो इंग्लिश वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना चाहता हूँ आप अपने हिसाब से कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं इंग्लिश को तो सिलेक्ट करने के बाद अब हमारे सामने हाँ पर तीन ऑप्शन आ चुके हैं मैनेज डेबिट कार्ड पिन और सेट जनरेट एटीएम तो यहाँ पर हमें अपना एक नया पिन बनाना है तो हमें कौन सा ऑप्शन चुनना है ध्यान से समझिए अब सबसे पहले दोस्तों आप तीन बातों का ध्यान रखिए जब भी आप अपने डेबिट कार्ड का पिन को बनाने जाते हैं सबसे पहले तो आपको अपने डेबिट कार्ड को लेकर जाना है उसके साथ ही आपको अपनी पासबुक को भी लेके जाना है और तीसरे नंबर पर आपको अपना वो मोबाइल नंबर लेके जाना है जो की आपके बैंक ऑफ बड़ौदा से रजिस्टर्ड है क्योंकि इस पर एक ओटीपी कोड भी भेजा जाएगा अगर आप ओटीपी कोड नहीं डालेंगे तो आपका जो ये पिन है वो नहीं सेट हो पाएगा तो ये तीन चीजें आपको लेके जानी है इसके बाद जब आप इन तीनों चीजों को लेकर जाएंगे तभी आप अपने एटीएम पिन को सेट कर पाएंगे अगर आपको अपना अकाउंट नंबर पता है तब भी काम चल जाएगा क्योंकि अकाउंट नंबर भी इसमें डालना होता है चलिए अब मैंने आपको तीनों चीजें बता दी है तीनों चीजें लेकर एटीएम में आपको ये काम करना है अब इसके बाद यहाँ पर दोस्तों हमें कौन सा ऑप्शन चुनना है मैंने डेबिट कार्ड एंटर एटीएम पिन और सेट जेनेट एटीएम पिन वाले ऑप्शन में तो यहाँ पर हमारे

का अकाउंट नंबर डालना है और इसके बाद हम दोबारा से करेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो चलिए हम अपने चौदह अंकों का अकाउंट नंबर दोबारा से डाल के करेक्ट पर क्लिक कर लेते हैं अकाउंट नंबर डालने के बाद थोड़ी देर प्रोसेसिंग चलेगी इसको इसी तरीके से चलने देना है जैसे कि प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाती है इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको डालना है अपना मोबाइल नंबर दोस्तों आपको अपना वही मोबाइल नंबर डालना है जो कि आपका बैंक ऑफ बड़ौदा से रजिस्टर्ड है क्योंकि इस पर एक ओटीपी कोड भेजा जाएगा आप दूसरा नंबर बिल्कुल भी मत डालिए आपका काम नहीं होगा आपको वही नंबर डालना है मैंने आपको बता दिया था आपको तीन चीजें लेके जानी है तो चलिए हम अपना जो हमारा मोबाइल है रजिस्टर्ड है जो बैंक ऑफ बड़ौदा से वो मोबाइल नंबर हम यहाँ पर डालेंगे और मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको जो ऊपर ऊपर करेक्ट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है वो करेक्ट वाले ऑप्शन पर हम एक बार क्लिक करेंगे तो चलिए हम अपने मोबाइल नंबर को डालने के बाद करेक्ट वाले तो ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर लेते हैं जैसे कि हमने करेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक किया मोबाइल नंबर डालने के बाद आप देख सकते हैं हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी कोड यानी कि वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा उस ओटीपी कोड को जब तक हम नहीं डालेंगे हमारा एटीएम पिन सेट करने का ऑप्शन नहीं आएगा तो चलिए हम अपना ओटीपी कोड डाल देते हैं और इसके बाद हम करेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे करेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद थोड़ी देर दोबारा से प्रोसेसिंग चलेगी प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद अब हमारे सामने आएगा एटीएम पिन बनाने का ऑप्शन तो ये देखिए प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुकी है इसके बाद आ चुका है प्लीज न्यू पिन यानी कि अब हमें अपना न्यू पिन बनाना है चार अंकों का तो हम क्या करेंगे हम अपने हिसाब से कोई भी चार अंकों का पिन बना सकते हैं आप जो भी अपना मतलब आपको ठीक लगता है जो किसी को ना पता चले वो एटीएम पिन आप डाल लीजिए अपनी डेट ऑफ बर्थ वगैरह बिल्कुल भी मत डालिए तो चलिए हम अपना एक नया एटीएम पिन बना लेते हैं चार अंकों का तो एटीएम पिन बनाने के बाद दोबारा से हमें एटीएम पिन बनाना होता है चलिए हम चार अंकों का पिन डालते हैं और चार अंकों का पिन डालने के बाद दोबारा से हमसे पूछा जा रहा है री एंटर यूर न्यू पिन तो मतलब जो अभी हमने पिन बनाया है से पिन डालूंगा, और पिन डालने के बाद देना है और हमारा जो पिन है ये देखिए सक्सेसफुल चेंज हो चुका है मतलब हमारा नया एटीएम पिन बन चुका है तो इस तरीके से आप अपना बैंक ऑफ बड़ौदा का एटीएम पिन बना सकते हैं एटीएम मशीन में जाने के बाद इसके साथ ही दोस्तों अगर आप घर बैठे अपने मोबाइल से अपना एटीएम पिन बनाना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है उस वीडियो को आप जाकर देख सकते हैं इसका लिंक मैं आपको वीडियो के कमेंट्स में दे दूंगा या फिर मैं आपको इसका डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा अब एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ एटीएम का पिन कितने अंकों का होता है आप मुझे ये कमेंट्स करके जरूर बताइएगा तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में आज की वीडियो में तो फिलहाल इतना ही थैंक यू फॉर वॉचिंग